हेलो दोस्तों। अगर आप भी भीड़ भाड़ से थोड़ा दूर नेचर के बीच एक मस्त मानसून एक्सपीरियंस चाहते हो तो निदान वाटरफॉल एक ऐसा स्पॉट है जिसे एक्सप्लोर किया जा सकता है। मानसून में यहाँ का पूरा लैंडस्केप ग्रीन हो जाता है, क्लाउड्स नीचे आ जाते हैं और वाटरफॉल का फ्लो भी एकदम फुल अटेंडेंस लगा देता है। सबसे ख़ास बात यहाँ आके समझ आता है कि नेचर को एडिटिंग की ज़रूरत नहीं होती, बस बारिश, पहाड़, ग्रीनरी और वाटरफॉल। निदान वाटरफॉल घूमने का सबसे अच्छा समय जुलाई और अगस्त का महीना होता है, जिसमें बारिश के कारण वाटरफॉल में पानी का स्तर अच्छा बढ़ जाता है। दोस्तों, निदान वाटरफॉल की दूरी जबलपुर से लगभग 40 किलोमीटर दूर। तो आइए लुत्फ़ उठाते हैं इस प्रकृति के शानदार नज़ारे का।